નમસ્કાર દર્શક મિત્રો વોઇસ ઓફ વડોદરા ન્યૂઝ માં આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે જમ્મુ કાશ્મીરના પહલગામમાં ગતરોજ પર્યટકો ઉપર થયેલ કાયરતાપૂર્ણ કાતંકી હુમલો અત્યંત નિંદની છે આ હુમલામાં અંદાજે 28 જેટલા લોકોએ પોતાનો જાન ગુમાવ્યા હતા જ્યારે કેટલાક પ્રવાસીઓ ઘાયલ થયાના અહેવાલ સામે આવ્યા છે જે ખૂબ જ દુઃખદ ઘટના છે સમગ્ર ઘટનાને વખોડવા અને મૃતકોની આત્માને શાંતિ અર્પણ કરવા અને ઈજાગ્રસ્ત વહેલામાં વહેલા સાજા થાય તે માટે આજરોજ વડોદરા શહેરના ન્યાય મંદિર લાલકોટ સામે આવેલ શહેર ભગતસિંહ ચોક ખાતે જમિયતે ઉલમા એ હિન્દ વડોદરા તેમજ અન્ય મુસ્લિમ સંસ્થાઓ દ્વારા પીડિતોના પરિવારજનોના દુખમાં સહભાગી બનવા અને આ ઘટનાને વખોડવા કાર્યક્રમ રાખવામાં આવ્યો હતો જેમાં ખૂબ મોટી સંખ્યામાં મુસ્લિમ સમાજના નાગરિકો ખાસ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા બ્યુરો રિપોર્ટ નિસાર મહેંદી સાથે જગદીશ ભાઈ ઓડ आज यहाँ पर बड़ौदा शहर के मुस्लिम समाज जो है कई कल पहलगाम में जो आतंकवादी कायरतापूर्वक जो हमला हुआ है सामान्य नागरिकों के ऊपर जिसमें 28 लोगों की मृत्यु हुई है और कई लोग घायल हुए हैं उनके प्रति हमदर्दी और उनके साथ इस दुख की घड़ी में पूरा शहर का मुस्लिम समाज उनके साथ है इसके लिए यहाँ पर जमा हुए हैं और ये जो आतंकवादी हमला हुआ है घटना हुई है ये सख्त विरोध करने के लायक है उसको वखोड़ते हैं पूरा मुस्लिम समाज पूरे शहर के नागरिक लोग जो है इसको वखड़ रहे ऐसी घटनाएँ नहीं होना चाहिए हमें साथ में नागरिकों को एक तरफ उनके श्रद्धांजलि उनकी घर वालों के सुकून शांति के लिए दुआ के लिए मामला होना चाहिए दूसरी तरफ हमारे तरफ पास ये भी होना चाहिए कि ये घटना जो बनी इसमें कौन लोग जवाबदार है सुरक्षा एजेंसी केंद्र सरकार की इसमें चुप हुई है या नहीं हुई है ये भी नागरिकों को प्रश्न करना चाहिए क्योंकि हम ये जानते हैं कि ये घटना जहाँ पर हुई है टूरिस्ट प्लेस है पूरे भारत से और विदेश से दो फॉरेनर टूरिस्ट भी इसमें मारे गए हैं तो ये एकदम सिक्योरिटी जोन के अंदर ये मामला हुआ है तो ये अकाउंटेबल जो लोग हैं उसके बारे में भी नागरिकों को सवाल करना चाहिए और सरकार और एजेंसियों को उसके बारे में डिक्लेरेशन भी करना चाहिए और भविष्य में फ्यूचर में ऐसी घटना न हो ऐसी कड़क सुरक्षा का बंदोबस्त देश को और वहाँ पर जो बजट फाड़ो थे हम सिक्योरिटी के लिए उसका सही इस्तेमाल होना चाहिए आतंकवादी ने गुन्गार ने खरेखर गुन्गार कोई सुनवाई की जोवाई नहीं जो एने फांसी थवी जो है आतंकवादियों જે મોતના ઘાટ ડોતાર્યા છે એ બહુ કાળું કેર વરસાયું છે એવું કહેવામાં આવે તો ચાલે સરકારશ્રીને અમારી નમ્ર વિનંતી છે કે આવા તા આતંકવાદીઓને શોધી શોધીને ઝેર કરવા જોઈએ અને જાહેરમાં ફાંસી આપવી જોઈએ તા કે બીજા જોનારાઓને એવું લાગે કે હવે જુલ્મ કરવું ગુનો છે અને જુલમ ના થાય એ બાબત સર સરકારશ્રીએ આના પર ધ્યાન રાખવાનું છે બીજી જે મરી ગયા છે એમને ઈશ્વર એમની આત્માને શાંતિ આપે અને જે મરી ગયા છે એમના ઘરવાળાઓને એમની ખોટ ન પૂરાય પણ છતાં ઈશ્વર એમને હિંમત આપે તેનો કોઈ જાત હોતી નથી આતંકવાદી આતંકવાદી છે પછી એ કયો સમાજનો છે એ પછીની વાત છે આતંકવાદી એટલે આતંક ફેલાવનાર અને આતંક ફેલાવનારને કોઈ જગ્યા કોઈ જગ્યા કોઈ ધર્મ કે કોઈ એનાથી લેનદેન હોતું નથી અને આપ સબ કે અમારે દેશ કે લીધે બહુ બધા दिन हुआ है कल का मासूम लोग और बेचारे नए नए शादी वाले हमारे नौजवान बच्चे और बच्चियाँ जो तकलीफ़ में आई हैं अच्छे अच्छे मज़बूत दिलों के अंदर भी आंसू आ गए और लोग रोने पर मजबूर हो गए कि इस तरीके से बेरहमी से जो हमारे लोगों को शहीद किया गया है वो बहुत ही मतलब हमारे पास वो अल्फाज नहीं है कि उनको कौन से लफ्ज़ से बोला जाए जानवर से भी बदतर ये काम है जो लोग कर रहे हैं शायद उनका इंसानों में तो नाम लेना मैं समझता हूँ मुनासिब है ही नहीं हमें यूँ भी हमारे क़ुरान ने भी बताया है कि ऐसे लोग जिनके पास इंसानियत मर चुकी है वो जानवर भी नहीं है बल्कि जानवर से भी बदतर है हमारे वहाँ एक लफ्ज़ उलाए का कल अन बल हम अदल ये लोग तो जानवर से भी बदतर है तो ये मजहब के नाम पे बेकार की बातें हैं सब जो भी लोग टेररिस्ट हैं वो मज़हब से कोई लेना देना नहीं है उनका और कोई ताल्लुक उनका है नहीं ये सिर्फ जो है जान मूझ कर ऐसे काम करते हैं जिससे इनको बेनिफिट मिले लोगों में नफरतें फैले लेकिन हम बहुत सख्त अल्फाज में इसको वखोड़ते हैं और हम डिमांड करते हैं कि कोई ज़रूरत नहीं है केस चलाने की बल्कि फौरी तौर पर हमारे वहाँ जैसे कहते हैं किसास् खून का बदला खून ही होना चाहिए उसके अलावा कुछ नहीं होना चाहिए कोई ट्रायल की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए मासूम लोगों के साथ जो बे और जो है हैवानियत बरा बर्ताव जो हुआ है उसका बदला फांसी फौरी तौर पर होनी चाहिए हमारी हुकूमत को बहुत सख्त कदम उठाने चाहिए और जिन लोगों ने भी ये काम किया है उनको किसी सूरत में भी नहीं छोड़ना चाहिए ये हमारे पूरे शहर पूरे मुल्क के जमयतमा और तमाम मुस्लिम समाज की ये डिमांड है कि उनको सरेआम लाया जाए और जिस तरीके से उन्होंने मासूम लोगों के साथ जुल्म सितम किया है उससे कई ज़्यादा सख्त उनको सजा दी जाए ये हमारी मांग है और हम तमाम जो है उनके रिश्तेदारों के साथ भी उनके दुख में सहभागी हैं उनके साथ में है कि उनको बड़ी तकलीफ पहुँची है हम बहुत अपने दिल से जो है उनके साथ में हम दुखी हो रहे हैं और दुआ करते हैं कि परवरदिगार उनके घर वालों को भी शांति अदा फरमाए